फ्रेंड्स, वेलकम टू विदिस कुकिंग। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ धनिया पुदीना सेव। ये बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही इजीली बन जाती है। प्लस इसमें धनिया और पुदीना है तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं और बहुत दिनों तक आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने पुदीना ले लिया है और धनिया। एक पर पुदीना ज़्यादा लेंगे, धनिया थोड़ा सा उससे कम लेंगे। एक छोटा टुकड़ा अदरक का और 2 हरी मिर्च। आप हरी मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये ले लिया मैंने जीरा। इन सबको मैं अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी मिक्सर जार में। यहाँ पे मैंने सबको एक मिक्सर जार में डाल दिया है। नींबू डाल दूँगी, इससे भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब इन सबको मैं अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। बाउल में अब मैं तेल ले लूँगी। ये मैंने आधा कप तेल लिया है। जो भी हम कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं वही ले लीजिए। तो आधा कप तेल ले लेंगे और उसमें सेम बाउल में सेम मेजरिंग कप से मैं आधा कप पानी ले लूँगी। इन सब दोनों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी जब तक तेल और पानी अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता। ये देखिए अच्छे से तेल और पानी मिक्स हो चुका है। तो अब हमने जो धनिया पुदीने की जो पेस्ट बनाई थी वो डाल देंगे। इसको भी अच्छे से विस्क करके मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ी सी हींग। हींग बहुत ही अच्छा फ्लेवर देती है सेव में, तो वो डाल दीजिए। अब मैं इसमें डालूँगी चाट मसाला। नमक डालूँगी। नमक मैं बहुत ही कम डालूँगी क्योंकि चाट मसाले में भी नमक होता है, तो उसके हिसाब से थोड़ा कम ही डालें। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब मैं इसमें जितना बेसन इसके अंदर आ सकता है उतना ही बेसन डालेंगे और इसी से ही आटा लगाएंगे। मतलब एक्स्ट्रा पानी नहीं डालना है। इस तरह से देखिए। मैंने बेसन डाल दिया है। इसमें और बेसन की ज़रूरत है तो मैं और बेसन डाल रही हूँ। एक साथ में बेसन नहीं डालना है। अब मैं मेरे हाथों से इसका एक डो जैसा लगा लूँगी। ये देखिए कुछ इस तरह से आटा लग जाना चाहिए। और मैंने इसमें बिल्कुल पानी का यूज़ नहीं किया है। सांचा आता है सेव का, वो मैंने ले लिया है और इसमें बहुत सारी जालियाँ आती हैं। यहाँ पे एक बड़ी छेद की जाली है और छोटी वाली भी है। मैं यहाँ पे मीडियम जो आती है वो ले लूँगी और इसको अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। और जो हमारा जो सांचा है उसको भी अंदर से अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे ताकि हमारा जो बेसन है वो सेव में चिपके नहीं। इन सबको अच्छे से मैंने ग्रीस कर लिया है। अब मैं आटे में थोड़ा सा ऑयल डाल के इसको अच्छे से स्मूथ कर लूँगी। अब मैं इस सांचे के हिसाब से आटा थोड़ा सा ले करके इस तरह से अच्छे से प्रेस करके इसको भर लीजिए ऊपर तक और इसकी बंद कर लीजिए सांचे को। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में तेल को गरम करने रख दिया था। तेल को हम मीडियम फ्लेम पे ही गरम करेंगे। एक थोड़ा सा पीस डाल के देख लीजिए। देखिए ये अच्छे से ऊपर आ रहा है तो तेल हमारा परफेक्टली गर्म हो चुका है। तो अब मैं इसमें धीरे धीरे सेव डालती जाऊंगी। जब सेव डालते हैं आप तब सांचे को एक तरफ से घुमाइए और धीरे धीरे घुमाइए रुक रुक के, ताकि सेव जो है वो अच्छे से निकले और जो सेव का जो बंच है वो आपके सांचे के साथ साथ गोल गोल ना घूमे। और इस तरह से सेव अलग अलग करके इसको अब हम अच्छे से फ्राई करेंगे। ज़्यादा सेव को नहीं हिलाना है, बस हल्का फुल्का हिलाइए और इसको 1 या 2 बार ही पलट लीजिए क्योंकि ये मीडियम मोटी सेव बनाई है तो इस बहुत ही जल्दी कुक हो जाती है। अब सेव में बबल्स आना बंद हो चुके हैं, इसका मतलब सेव अच्छे से क्रिस्पी कुक हो चुकी है। तो इसको मैं एक टिश्यू पेपर पे निकाल लूँगी। टेस्टी धनिया पुदीना सेव हमारी रेडी हो चुकी है। इस पर हम थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर लेंगे
और आप चाहें तो इस तरह से रखें, बहुत ही सुंदर दिखती है। और अगर आप चाहें तो इस तरह से पूरा प्रेस करके तोड़ करके रख सकते हैं। आप इसको बिल्कुल भी अच्छे से एयरटाइट कंटेनर में बहुत दिनों तक स्टोर भी कर सकते हैं और बहुत ही टेस्टी लगती है, क्योंकि इसमें धनिया, पुदीना, हरी मिर्च, नींबू, उन सब का जो फ्लेवर है बहुत ही अच्छा आता है। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इसको वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।